वेलकम बैक टू द स्किट टेक्निकल थिंकर यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आप इस होम थिएटर को देख सकते हैं जो कि जी टेक का होने वाला है। इसको आज हम रिपेयर करेंगे। इसका जो किट है ये अंदर से जल चुका है। हम आपको इसके किट का कंडीशन दिखाएंगे और आपको खोल के भी दिखाएंगे कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो चलिए इसको खोलते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम इसको पहले खोल लेते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं। चलिए फ्रेंड्स, ये खुल चुका है। इनसाइड कंडीशन आप देख लीजिए। चलिए इसको खोल के आपको नज़दीक ला के दिखाते हैं। तो अभी चलिए इसको आपको खोल के इस बोर्ड को दिखाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, ये खुल चुका है। अभी इसको इसमें निकाल के दिखाते हैं आपको। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये 2.1 का है, जो कि इसमें 20-30 का आईसी लगा हुआ है। और आप इस बोर्ड को देखिए, पहले ये देखिए, ये इसका ये फट चुका है। और इसकी जो एक आईसी है आप देख रहे होंगे, ये यहाँ पे ये जल चुका है। यहाँ पे ये जल चुका है। तो और यहाँ पे भी कुछ प्रॉब्लम हुआ है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे ये सब जल चुका है। रेजिस्टेंस ये सब जल चुके हैं। चलिए अब इसको, ये तो बनेगा नहीं क्योंकि ये देखिए आप, इसका पीसीबी जो है ये फट चुका है। यहाँ से लेके यहाँ तक फट चुका है। तो चलिए अब हम 4.1 2050 आईसी को इसमें लगाते हैं और पहले उसको अनबॉक्सिंग करते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये ओसवाल का है जो कि 4.1 2050 आईसी में होने वाला है। 2050 आईसी में होने वाला है, ओसवाल का है, ओसवाल कंपनी का है। 2050 TR विथ 5 वोल्ट। ये जो है आप डीवीडी कार, FM, MM असेंबली में या बोर्ड में कहीं पे भी लगा सकते हैं। चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हम आपको इसको ऐसे का दिखाते हैं। नहीं दिख पाएगा फ्रेंड्स। देख सकते हैं 2050 सप्लाई। ये स्पीकर का है, ये 5 वोल्ट आउटपुट का है, ये इनपुट का है, वो बेस का है, वो सब ऊपर का है। और आप इसके डिज़ाइन को देख सकते हैं कितना ज़्यादा शाइन कर रहा है। देख सकते हैं फ्रेंड्स आप इसका जो बोर्ड है हमें बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, क्योंकि आप इसके बैक डिज़ाइन को, बैक पैनल को आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा शाइनिंग है। ये 2050 में है फ्रेंड्स, हम आपको दिखा रहे हैं यहाँ पे। बीस 50 आपको दिख रहा होगा। आप वीडियो को पॉज करके एक बार देख लेंगे, आपको दिख जाएगा। तो चलिए अभी इसको इंस्टॉल करते हैं, इसकी वायरिंग करते हैं और देखते हैं कौन सा वायर कहाँ पे लगेगा। वैसे यहाँ पे ये जो सप्लाई का है इसमें भी ढूंढना पड़ता है कि इसमें ग्राउंड का कौन है और 12 और 12 का कौन सा है। तो पहले इसमें ग्राउंड ढूंढते हैं। चलिए
चलिए फ्रेंड्स, पहले इसको हम चेक करते हैं कि इसका ग्राउंड किधर है। तो इसको हम ग्राउंड चेक करने के लिए हम बोर्ड को पहले उलट देते हैं। तो आप देख सकते हैं कि फ्रेंड्स कि इसे हम पहले ऑन कर लेते हैं। इसे हम बजर पे रख देंगे, बजर पे। उसके बाद से देखेंगे जो कि ट्रांसफार्मर का यहाँ पे जो पहले यहाँ पे हमेशा यहाँ पे सब कोई ग्राउंड ही देता है इस बीच वाले पे। तो पहले इस बीच वाले पे रखेंगे, यहाँ पे बीच वाले पे रेड या ब्लैक कोई सा भी रखेंगे। उसके बाद से चेक करेंगे कि ये कहाँ कहाँ जाता है। यहाँ ग्राउंड है, यहाँ ग्राउंड है, यहाँ ग्राउंड है, यहाँ ग्राउंड है, ये। अब चेक करते हैं जो कि यहाँ का ये जो साउंड लिखा है जिसमें हमें इनपुट देना है, अभी यहाँ पे चेक करते हैं। इसका ये रहा, इसके ग्राउंड पे पहले चेक करेंगे। चलिए ये ठीक है। अब चेक करते हैं साउंड पे, जहाँ पे हमें स्पीकर्स के आउटपुट निकलेंगे। चलिए स्पीकर के आउटपुट वाले भी ग्राउंड पे सही है। अब देखते हैं बेस के कनेक्शन पे। यहाँ पे बेस के ये जो ग्राउंड है वहाँ पे हम ग्राउंड पे रख रहे हैं। अब देख रहे हैं नहीं, यहाँ पे नहीं बज रहा है, यहाँ पे भी नहीं बज रहा है। ओ, इसका मतलब फ्रेंड्स ये आप देख सकते हैं यहाँ का ये यहाँ पे गया है, यहाँ से होते हुए यहाँ गया है, यहाँ आया है, सॉरी यहाँ आया है, यहाँ आया है। तो बेस का जो इधर वाला है, इधर बोले तो इधर वाला ग्राउंड है। अब अभी देख सकते हैं यहाँ पे ग्राउंड पे रखे इसको इधर वाले पिन पे दिखा रहे हैं। तो इसका इधर वाला पिन ग्राउंड है। तो चलिए अभी इसका वायरिंग करते हैं। चलिए फ्रेंड्स, हम पहले इसकी वायरिंग कर लेते हैं। इसे हमें इस ट्रांसफार्मर का करना है। बाकी आप 2-3 कनेक्टर देख ही रहे होंगे जो कि हमारा 5 वोल्ट आउटपुट को जाएगा, और ये हम एक स्पीकर आउटपुट को दे देंगे बस, और हम एक स्पीकर आउटपुट को दे देंगे और बेस को दोनों में अटैच कर देंगे, जो कि मतलब दोनों में शॉर्ट कर देंगे। बेस का हमें पोटेंशियोमीटर नहीं लगाना है, इसीलिए बेस को हमें शॉर्ट कर देना है। और यहाँ पे बेस का स्पीकर का वायर निकल रहा है, तो हम हमारे एम्पलीफायर सॉरी होम थिएटर में इसका कनेक्टर है, तो हम इसमें कनेक्टर नहीं लगाएंगे बस। और ये है, इसको डायरेक्ट ब्लूटूथ से करेंगे। तो चलिए करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इसका वायरिंग कर लेते हैं। पहले 12 का 12 में कर लेते हैं। फिर 12 का 12 में कर लेते हैं। और आप इसमें का ग्राउंड कहीं भी दे सकते हैं। ग्राउंड इसमें का आप इधर भी देख सकते हैं, ये रहा, कहीं से भी ग्राउंड दे सकते हैं। बट हम यहाँ पे ग्राउंड यहाँ पे देते हैं। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं अच्छे से हो चुका है। तो चलिए फ्रेंड्स, हमें बेस के लिए पोटेंशियोमीटर नहीं लगाना है, इसीलिए हम इसे ग्राउंड कर दे रहे हैं। हमें बेस के लिए कोई पोटेंशियोमीटर नहीं लगाना था, इसीलिए हमने इसे आप देख सकते हैं ग्राउंड कर लिया। जो कि ये हमारा ग्राउंड था, आपको हम 1 सेकंड दिखा रहे हैं।
तो ये जो हमारा ग्राउंड था ब्लैक वाला, ये इधर से इधर जा रहा था, आप देख सकते हैं। यहाँ से ये यहाँ से ये ग्राउंड हो गया। और ये जो आप देखते हैं यहाँ से ये सबवूफर का है, ये सबवूफर वाला है। यहाँ से यह भी इसे ग्राउंड कर दिए, तो इससे हमें डायरेक्ट बेस मिलेगा। इसके लिए हमें पोटेंशियोमीटर नहीं लगाना होगा। तो चलिए आगे भी इसकी वायरिंग देख लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब इसकी इनपुट का वायरिंग कर लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, लगभग हमारी वायरिंग हो गई। ये 5 वोल्ट आउटपुट के लिए, ये स्पीकर के लिए, ये पावर इनपुट के लिए और ये साउंड इनपुट के लिए। तो चलिए अभी इसकी साउंड टेस्ट करते हैं। अभी पहले इसकी कनेक्शन करेंगे, उसके बाद साउंड टेस्ट करेंगे, आपको दिखा देते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख पा रहे होंगे ये रहा सबवूफर का वायर जो कि यहाँ लगेगा, ऐसे तो हमने शॉर्ट कर लिया है। ये ट्रांसफार्मर, ये स्पीकर, ये 5 वोल्ट आउटपुट और ये इनपुट के लिए। तो चलिए हम यहाँ पे सब कंपोनेंट्स रख देते हैं जो कि यहाँ पे लगेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी आप इसकी वायरिंग देख लीजिए। ये जो ब्लूटूथ का बोल रहे थे, इसमें हम पोटेंशियोमीटर ना लगा के डायरेक्ट इसको इनपुट में कर दिए हैं। और जो 5 वोल्ट का है जो कि 7805 से आ रहा है, वो डायरेक्ट अपने बीटी बोर्ड में जाएगा। और ये जो इनपुट का है पावर इनपुट, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ट्रांसफार्मर है, इसमें से हम इनपुट दिए हैं, जो कि इसका वायर यहाँ है 0 12 12। और ये जो सबवूफर का है, सबवूफर का हम इसमें लगा दे रहे हैं। और आपको तो इसमें देखिए कि हम इसमें शॉर्ट कर दिए, तो ये डायरेक्ट अपना बेस आएगा। इसके लिए भी अपन पोटेंशियोमीटर नहीं लगा। और ये स्पीकर का है, जो कि स्पीकर आपको इधर दिख रहा होगा। तो चलिए अभी इसका साउंड टेस्ट कर लेते हैं। फ्रेंड्स, इसमें हिंदी गाना बजेगा, जो कि थोड़ा सा ही बजेगा। हम थोड़ा सा ही बजाएंगे क्योंकि हमें कॉपीराइट क्लेम की डर है। और कॉपीराइट क्लेम आ गया तो दिक्कत आ सकता है, पूरा मेहनत पे पानी फिर जाएगा। तो चलिए साउंड टेस्ट देख लेते हैं। और ये एसी का फ़ैन लगाए हैं, जो कि इसको हीट ना करे, बस नॉन हीट पर्पस के लिए हम इसे लगाए हैं बस। चलिए अब इसको ऑन करते हैं। चलिए इसको तो फ्रेंड्स, आप इसके बेस देख सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो फ्रेंड्स। और हाँ, वीडियो अच्छी लगे तो फ्रेंड्स लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।